Assalamualaikum everyone and welcome back to another video. Today's recipe is mince pocket, so let's begin with the recipe. Mince pocket बनाने के लिए हमें जो ingredients चाहिए, एक प्याज मीडियम साइज़ की, 150 ग्राम मटन मिन्स, 1 egg boil, 2 tablespoon green coriander, green chilies and some onion, and half teaspoon salt, half teaspoon black pepper and red chili flakes. सबसे पहले एक सॉस पैन में 1 टेबलस्पून ऑयल में एक मीडियम साइज़ प्याज को अच्छे से सौते करेंगे कि उसका कलर चेंज हो जाए। प्याज को सौते करने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे 150 ग्राम मटन मिन्स और इसको अच्छे से भूनेंगे। हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून सॉल्ट, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर एंड हाफ टी स्पून रेड चिली फ्लेक्स। मिन्स पॉकेट की फिलिंग अब रेडी हो चुकी है, इसे साइड पे रख के ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसमें शामिल करेंगे 1 बॉयल एग क्यूब्स में कटा हुआ, 2 टेबलस्पून अनियन, 2 टेबलस्पून ग्रीन कोरिएंडर एंड ग्रीन चिलीज़। अब एक बाउल में 1.5 कप फ्लावर, हाफ एग, हाफ टी स्पून सॉल्ट एंड 1 टेबलस्पून ऑयल्स के साथ एक अच्छा सा सॉफ्ट डो रेडी करेंगे और इसे 30 मिनट्स के लिए छोड़ देंगे। 30 मिनट्स के बाद इसको एक थिन सी शीट में रोल कर लेंगे। फिर इसमें 1 टेबलस्पून फिलिंग को डाल के नाइफ़ की मदद से या फिर कटर की मदद से पॉकेट की शेप में कट कर लेंगे। They are ready to fry. Deep fry it till it turns a nicely golden and brown shade. I hope you like this recipe. If you like this recipe, then please subscribe to this channel, like this video and share it with your friends. Serve this mince pocket with a homemade tomato chutney. I hope you like this recipe. Thanks you for watching. See you in the next video. Till then, Allah Hafiz.